पुरानी खांसी से परेशान हैं आप? रात को सोते समय जोर खांसी, साल भर जमा बलगम मेल्ट नहीं। दादा दादी का टेस्टेड नुस्खा आज। अदरक 1 इंच हल्का क्रश करें। अजवाइन 1 चम्मच डालें पानी में। काली मिर्च 1 चम्मच डालें केयरफुली। मिश्री 1 चम्मच टेस्ट बैलेंस करें। 2 कप पानी गैस पर गर्म करें। धीमी आंच पर मिक्सचर को पकाएं। आधा आधा रहने तक बॉईल करें। गरम सिप सिप करके स्लोली पिएं। गला और छाती धीरे धीरे खुलेंगे। पहली ही रात आराम फील होगा। बलगम आसानी से बाहर आएगा। सब फुल स्टेप बाय स्टेप लॉन्ग वीडियो में है। लिंक डिस्क्रिप्शन में तुरंत देख सकते। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय लिख।